स्नोरिंग क्लिप। दोस्तों खर्राटों से खर्राटे लेने वाला और खर्राटे ना लेने वाला दोनों परेशान रहते हैं। पूछो कैसे? खर्राटे लेने वाले की नींद अच्छे से पूरी नहीं हो पाती है और उसके आवाज से आसपास के लोगों की नींद पूरी नहीं हो पाती है। दोस्तों इस प्रॉब्लम का मेन कारण होता है अच्छे से सांस ना ले पाना, और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करता है ये नोज क्लिप। आपको इसे सोते समय नाक में लगाना है ताकि हवा का अच्छे से फ्लो बना रहे और आप अच्छे से सो पाएं। क्लिप के साथ दिया जाता है एक बॉक्स जिसमें आप क्लिप को रख सकते हैं, और ये अप्रूव्ड मटेरियल से बना हुआ है, तो एलर्जीज का भी चांसेस बहुत कम है।